हेलो दोस्तों, तो मैं जल्दी जल्दी उठ चुकी हूँ। मैंने नाश्ता भी कर लिया है और भाई साहब मेरी फर्स्ट ट्रेन मिस हो गई है। थैंक गॉड दूसरी पग मिल गई है और मैं फाइनली पहुँच चुकी हूँ। और ये देखिए ऊपर से ब्रिज का नज़ारा कितना अच्छा दिख रहा है ना। और मैंने वहाँ पे जाके कुछ मिष्टी खाई और एक फ्रूटी भी पिया था। और आने टाइम में ना दोस्तों ये देखिए स्टेशन कितना फाका दिख रहा है ना। फाइनली मेरी ट्रेन आ चुकी हूँ और मैं घर जाने वाली हूँ। और ये देखिए आते आते नज़ारा मैं पहुंच चुकी हूँ। अगर आप लोग को वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर